आपको बता दें कि जब बीसीसीआई के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष पाकिस्तान पहुंचे तो उनका स्वागत गर्मजोशी से हुआ। साथ ही पत्रकारों ने दोनों से कुछ टेढ़े सवाल पूछे। उनका सबसे पहला सवाल था कि क्या आने वाले दिनों में भारत और पाकिस्तान के बीच द्विपक्षीय यानी कि बायलैटरल सीरीज देखने को मिलेगी। इस सवाल के जवाब में खुलकर जवाब न देते हुए सवाल को टाल दिया, लेकिन इस बात पर दोनों ने हामी भरी कि आने वाले दिनों पर दोनों के बीच क्रिकेट के रिश्ते अच्छे होंगे और सब कुछ सही रहा तो द्विपक्षीय मुकाबला भी। खैर फिलहाल अभी के लिए आपको बता दें कि भारत और पाकिस्तान के बीच होने वाले एशिया कप के मुकाबले में खलल डली और बारिश के कारण वह मैच रद्द करना पड़ा। अब एक बार फिर 10 सितंबर को भारत और पाकिस्तान के बीच एशिया कप का मुकाबला खेला जाएगा। खैर अब देखना यह होगा कि बीसीसीआई का यह पाकिस्तान दौरा दोनों देशों के रिश्ते में कितना सुधार लाता है।